आता हूँ वायरिंग कैसे किया जाता है, और वायरिंग किए हुए आपको मैं पूरे वीडियो दिखा रहा हूँ। ये हो गया आपको कर्नल से एक लाइट यहाँ पे आएगा, इसी के पॉइंट भी दे रखे हैं और पूरे वीडियो मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। यहाँ से आपको आ गया, ठीक है। पूरा ये आपको वायरिंग करके ही रखा गया है।